तो बच्चों, जैसे आप हेडिंग देख रहे हो, आज ऑर्गेनिक कंपाउंड की कॉमन नेमिंग के बारे में आज बात होगी। जैसे कॉमन नेमिंग क्या क्या है आपके पास, एन, आइसो, सेक, टर्ट, न्यू, आज डिटेल्स में उस कॉमन नेम की बात आपके साथ करा जाएगी। तो पहला आता है प्रीफिक्स एन। सो व्हाट द प्रीफिक्स एन इंडिकेट्स? द प्रीफिक्स एन इंडिकेट्स नॉर्मल, दैट मीन्स व्हेन All the carbon atoms in an organic compound, when all the carbon atoms in an organic compound form a continuous chain, then it is called as, then prefix N is used. When is used? Now, when all the carbon atoms in organic compound form a continuous chain. That means here all the three carbon atoms form a continuous chain. So here prefix N should be used. In this case, four carbon atoms form continuous chain. Here in also this case N is used. But in this case, all these four carbon atoms are not form a continuous chain. Hence here prefix N is not used. So prefix N is used when all the carbon atoms form a continuous chain. Whenever hydrogen satisfied, the name is N propane. Here the name is N butane. So prefix N indicates normal when all the carbon atoms form a continuous chain. Okay. Next comes to prefix iso. This prefix iso indicates when an alkyl group is attached to a secondary carbon atom. जब एक सेकेंडरी कार्बन आटम के साथ एक अल्किल ग्रुप अटैच होगी तो हम आइसो प्रीफिक्स को यूज करेंगे। कैसे? जैसे मान लो ये आपका पास थ्री कार्बन आटम है, जैसे उस कार्बन आटम का डिग्री 1 degree बिकॉज इट इज अटैच्ड विथ वन अदर कार्बन आटम। हियर इन दिस केस दिस इज ऑल्सो 1 degree कार्बन आटम, बट दिस कार्बन इज ए सेकेंडरी कार्बन आटम एज इट इज अटैच्ड विथ टू अदर कार्बन आटम। एंड व्हेन यू अटैच्ड ए अल्किल ग्रुप दिस सेकेंडरी कार्बन आटम, यू प्रीफिक्स आइसो इज यूज। लेट बी एग्जाम्पल गिविन, CH3, CH3, CH3. Here an alkyl group CH3 is used to the secondary carbon atom. Hence the prefix iso is used and there are 4 carbon atom and hence we called as isobutane. Not an idiot. Who we called as isobutane because an alkyl group is directly attached with a secondary carbon atom. इसका स्केलेटन स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होगी, ऐसा हो पाएगी, ऐसा भी हो पाएगी। स्केलेटन कार्बन कार्बन कार्बन, हियर इज CH3 कार्बन कार्बन कार्बन, हियर इज ऑल्सो CH3। नेक्स्ट कम्स टू अनदर एग्जाम्पल, हियर ऑल्सो इन दिस केस CH3, CH, CH2, CH3, ए CH3 मिथाइल ग्रुप इज अटैच्ड टू सेकेंडरी कार्बन आटम because this carbon atom is attached to other carbon atoms. Hence here also the prefix iso is used and there are 5 carbon atoms and we called as isopentane. Okay, the skeleton structure should be 1 2 3 4 5 and secondary mein iso use hogi. सो आइसोपेंटेन नहीं, टोटल 5, 1 2 3 4 5, टोटल 5 होता है दिस लाइक। हाँ, आइसो एक्शन क्या होगी, CH3, CH, CH3, CH2, CH2, CH3, दिस ग्रुप इंडिकेट्स आइसो,
because CH3 is attached to secondary carbon atom, hence iso carbon 6, that is isohexane. Structure 1, 2, 3, 4, 5, here is 6. So hence iso prefix is used when an alkyl group is attached to secondary carbon atom. This indicates iso group. Then baat hogi sec. Sec means kya? Sec means secondary. So when the prefix sec is used, yes, the prefix sec is used, the prefix sec is used when hydrogen atom is removed from, when hydrogen atom is removed from a 2 degree carbon atom. इससे जैसे CH3, CH2, CH2, CH3. This is called as N-butane and these two carbon atoms are 2 degree carbon atom. And when we remove an hydrogen from 2 degree carbon atom, then it is called as a secondary, then secondary prefix are used. When the compound be like that, CH3, CH, CH2, CH3, CH3, CH, CH2, CH3. Here a hydrogen atom is removed from 2 degree hydrogen atom, from 2 degree carbon atom. But if the hydrogen is removed and replaced by an alkyl group, then it is called as iso. But the hydrogen removed from secondary carbon atom is replaced by any other group rather than alkyl group is called as prefix sec. That means, तो इसका नाम बच्चा क्या होगा? तो इसका नाम होगा sec. Carbon atom 4 होता है, तो sec butyl chloride. But if the structure should be like that, CH3, CH, CH3, CH2Cl, the name is iso carbon atom 4 होता है, iso butyl chloride. तो समझ लो, अपना confusion को दूर कर लो. जब secondary carbon atom alkyl group के साथ replace होगा, तब हम उसको iso बोलेंगे. और जब सेकेंडरी हाइड्रोजन, सेकेंडरी कार्बन एटम का जो हाइड्रोजन वो हैलोजन और एनी अदर ग्रुप के साथ रिप्लेस होगा, तब हम उसको सेक ब्यूटाइल क्लोराइड बोलेंगे, सेक बोलेंगे. द कंपाउंड विल लाइक दैट, CH3 CH OH CH2 CH3. यस, हियर द प्रीफिक्स सेक इज यूज्ड बिकॉज OH ग्रुप इज अटैच्ड विथ ए 2 डिग्री कार्बन एटम, हिंस द नेम इज sec carbon atom 4 होता है, sec butyl alcohol. तो iso and sec इस confusion में आपका doubt clear होता होगा. Next we go to tert. Next we go to tert. भैया tert क्या represent करता है? Tert means tertiary. That means when a hydrogen is removed, when a hydrogen is removed from tertiary carbon atom, then prefix tert is used. देख लो कैसे यूज होगी, CH3 CH CH3 CH2 CH3. इसका नाम नेम बोले तो आइसो कार्बन एटम 4 होता है, आइसो पेंटेन. व्हेन एन हाइड्रोजन इज रिमूव्ड फ्रॉम दिस 3 डिग्री कार्बन एटम, बिकॉज़ द कार्बन एटम इज अटैच्ड विद 3 अदर कार्बन एटम, देन क्या होगी, CH3 CCH3 CH2 CH3. इस कंपाउंड को हम प्रीफिक्स टॉर्ट के नाम से बुलाएंगे.
क्योंकि हियर हाइड्रोजन आटम इज रिमूव फ्रॉम ए टर्शियरी कार्बन आटम दैट मीन्स हियर द नेमिंग इज फोर दैट मीन्स टॉर्ट कार्बन आटम होता है फाइव तो टॉर्ट पेंटाइल दैट मीन्स टॉर्ट पेंटाइल हियर आटा जो भी हो गया इसका नाम टॉर्ट पेंटाइल हो जाएगा सो टॉर्ट मीन्स द कार्बन आटम शुड बी रिमूव फ्रॉम ए टर्शियरी कार्बन आटम एंड हाइड्रोजन आटम इज रिमूव फ्रॉम देन कम्स टू नियो सो नियो कब यूज होगी नियो इंडिकेट्स CH3, CCH3, CH2 दिस ग्रुप इंडिकेट्स नियो हियर द कार्बन इज ए क्वार्टरनरी कार्बन आटम दैट इज इट अटैच्ड विथ फोर अदर कार्बन आटम दिस प्रीफिक्स इज टू नियो हिन्स वी कॉल्ड इज नियो कार्बन आटम फाइव होता है तो नियो पेंटाइल होगी बिकॉज इट अल्किल ग्रुप नॉट सैटिस्फाइड अल्केन दिस कंपाउंड CH3, CCH3, CH3, CH3 उस कंपाउंड को हम बोलेंगे नियो पेंटेन CH3, CCH3, CH3, CH2, CH3 हम उसको बोलेंगे नियो हेक्सेन दिस कंपाउंड इज नियो कार्बन आटम सिक्स होता है नियो हेक्सेन सो हिन्स दिस कंपाउंड CH3 रो होल थ्री CCH2 इज नेम्ड एज कॉमन प्रीफिक्स नियो तो आपका एन आइसो सेक टॉट नियो में डाउट क्लियर होता होगा नेक्स्ट कुछ क्वेश्चन तो हम जरूर करेंगे कुछ अच्छे क्वेश्चन हम जरूर ट्राई करेंगे देखिए कैसे क्वेश्चन स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लो फोर आइसो प्रोपाइल हेप्टेन पहले समझ लो आइसो क्या आइसो मीन्स व्हेन ए अल्किल ग्रुप इज अटैच टू ए टू डिग्री कार्बन आटम यू कॉल्ड इट प्रीफिक्स आइसो टॉट मीन्स व्हेन ए हाइड्रोजन इज रिमूव्ड फ्रॉम टर्शियरी कार्बन आटम दिस इज ए टर्शियरी कार्बन आटम द हाइड्रोजन इज रिमूव्ड एंड दिस इज कॉल्ड एज योर टर्शियरी एंड यू शॉर्टली कॉल्ड एज टॉर्ट देन न्यू मीन्स द ग्रुप लाइक दिस एनी अदर ग्रुप अटैच विथ आर दिस कॉल्ड एज न्यू सो पहला फोर आइसो प्रोपाइल हेप्टेन हेप्टेन मीन्स सेवेन कार्बन 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 नेमिंग जिधर से कर लो राइट और लेफ्ट हैंड फोर ग्रुप में अटैच है आइसो ग्रुप आइसो मीन्स हियर इज योर आर हियर दिस कंपाउंड एक्ट्स एज आर एंड फोर कार्बन किसके साथ अटैच होगी एक सेकेंडरी कार्बन के साथ अटैच होगी इसको आप बोलते हैं फोर आइसो प्रोपाइल थ्री कार्बन एंड दिस इज हेप्टेन फोर आइसो प्रोपाइल हेप्टेन दिस ग्रुप अटैच आर लॉन्ग चेन ग्रुप फोर आइसो प्रोपाइल हेप्टेन नेक्स्ट फोर टॉर्ट ब्यूटाइल हेप्टेन हियर इट इज ऑल्सो हेप्टेन एंड फोर कार्बन में टॉर्ट ब्यूटाइल अटैच होता है हेप्टेन मीन्स सेवन कार्बन आटम फोर कार्बन आटम लेफ्ट हैंड से ले लो फोर के साथ क्या अटैच होता है ना टर्शियरी ब्यूटाइल अटैच होता है यू नो दिस एक्ट एज आर ग्रुप दिस एक्ट एज आर ग्रुप मीन्स दिस कंपाउंड शुड बी अटैच्ड विथ फोर कार्बन आटम टर्शियरी दैट मीन्स द कंपाउंड इज अटैच्ड विथ थ्री अदर कार्बन आटम इज कॉल्ड एज फोर टर्शियरी ब्यूटाइल हेप्टेन हाइड्रोजन आप सैटिस्फाई कर लो खुद फाइव नियो पेंटाइल नॉनेन दैट मीन्स नॉनेन मीन्स नाइन कार्बन होता है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9
वन टू थ्री फोर फाइव, फाइव के साथ क्या अटैच होता है, नियो पेंटाइल, पेंटाइल मीन्स फाइव कार्बन, नियो मीन्स द स्ट्रक्चर शुड बी लाइक दिस, दिस एक्ट एज आर एंड फाइव कार्बन के साथ दिस स्ट्रक्चर की अटैचमेंट होगी, किसकी ना दिस स्ट्रक्चर की। This is called as, here the R, the total part is R here. This is called as 5-neopentyl nonane. And last point, N isoneo. Iska saath koi dash nahi lagega. That means N propyl. N ka saath dash lagega. आइसो और नियो के साथ कोई डैश नहीं लगे, दैट इज आइसो ब्यूटेन, नियो हेक्सेन, इसके साथ कोई डैश अटैच नहीं होगा, लेकिन एन सेक टॉर्ट उसका साथ जो अल्किल कंपाउंड को लिखा जाएगा उसके साथ एक डैश अटैच होगा, सेक ब्यूटाइल क्लोराइड, इसका साथ एक डैश अटैचमेंट होता है। तो आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड की जो कॉमन नेम होता है उस कॉमन नेम कंपाउंड आपको बहुत अच्छा से आया होगा, तो आप भी थोड़ा प्रैक्टिस कर लो। नेक्स्ट सेशन में आपको हालो एल्केन एंड हालो एरीन के कुछ कॉमन नेम्स, आईपैक नेम्स की बात जरूर बता जाएगी, एडवांस लेवल के साथ ही बताओगे। तो आप इस वीडियो को अच्छे से प्रैक्टिस कर लो। ओके, थैंक यू गाइस, बाय बाय, टेक केयर।